अगर आप भी परेशान हो कि आपके बच्चे टिफ़िन फिनिश करके नहीं आते हैं, तो एक बार आप ये मटर पुलाव की रेसिपी बना के ट्राई कीजिए। आपके बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी और वो पूरा टिफ़िन फिनिश करके आएंगे। तो इसके लिए आपको एक पतीले में थोड़ा सा घी और ऑयल ऐड कर लेना है। उसमें ऐड कर लीजिए खड़े मसाले, जीरा, ग्रीन चिली, जिंजर का पेस्ट और थोड़े से करी लीव, साथ में हींग और काजू ऐड करके मिला लें। देन ऐड कर लीजिए फ्रेश मटर और थोड़ा सा सॉल्ट। इसे अच्छे से सौटे करके सोक किए हुए राइस ऐड कर लीजिए, साथ में गर्म पानी मिला लें और इसे आपको ढककर 10 से 15 मिनट के लिए कुक कर लेना है। देन लुक एट दैट, कितने खिले खिले राइस बने हैं। और इसे आप अपने बच्चों के टिफिन में सर्व करें एंड फॉलो फॉर मोर सच वीडियो।